तो यार भी हम हो चुके हैं लोड ट्रक पे। एंड गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं भैया के साथ ही ट्रक में, बिकॉज हमें लिफ्ट तो मिली नहीं। तो फिर हम लोग भैया के साथ ही लखनऊ तक जा रहे हैं। गाइस हम लोग बैठ चुके हैं ट्रक में। ये हमारा पहला एक्सपीरियंस ऐसे ट्रक में जाते हुए। बस यही तो करना था गाइस, मस्टैंग जीटी से पहले हमें ट्रक में ही तो बैठ के जाना था। क्या बात करते हैं यार। बट भाई ये एक्सपीरियंस अलग है। सुबह के 4 बजे हम लोग अब लखनऊ जा रहे हैं ट्रक के अंदर, क्योंकि BMW वालों ने ना टैक्सी नहीं भेजी। नहीं, झूठ बोल रहा है। एक ट्रक ले लें हम। जीटी के बाद हमारी एक ट्रक ही ले लेगा।